अभी गर्मियां जो है ना दोस्तों इतनी तेज पड़ रही हैं कि जैसे ही हम बाहर से आकर कुछ भी ठंडा पानी वगैरह पी लेते हैं तो हमें जुकाम लग जाता है, खांसी हो जाती है। और खांसी तो इतनी भयंकर, मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि हमें खांसी की समस्या अभी भी है, कफ जमा हो रहा है, खांसी की समस्या हो रही है, खांसी बहुत ज़्यादा परेशान करती है, एक बार उठ जाती है तो वो बंद ही नहीं होती है। तो उन सभी समस्याओं से जो गर्मी की खांसी है ना, अगर आपको पहले से ही कफ की प्रॉब्लम है या दूसरी है तो आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं। लेकिन अभी अभी जो आपको इस तरीके से हुई है गर्मी की खांसी, तो आप ये उपाय बिल्कुल आजमा कर देखना, आपको खांसी में तुरंत ही फ़ायदा मिलेगा। ऐसा नहीं कि आज कल परसों, नहीं, एक बार से ही आपको फ़ायदा मिलेगा। और नुस्खा भी ऐसा है कि बड़ों के साथ साथ आप इसे बच्चों को भी दे सकते हो। जैसे 3 साल के ऊपर के बच्चे हैं जो खाना वगैरह खाते हैं, उनको भी आप दे सकते हो। बेहतरीन सा नुस्खा है खांसी को तुरंत ठीक करने के लिए, और गर्मियों का खास नुस्खा है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, तरबूज जो होता है सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है दोस्तों, और जब इसको खाने के साथ साथ हमारे रोग भी ठीक होते हैं ना, तो फिर उसका तो क्या ही कहना। तो यहाँ पे आपको लेना है तरबूज, तरबूज की गिरी लेनी है आपको, अच्छा पका हुआ बढ़िया लाल तरबूज आप लेकर आए। और यहाँ पे आपको 20 से 30 ग्राम गिरी, सिर्फ इस नुस्खे के लिए आपको इतना ही लगेगा। बाकी आप खा सकते हो, आपको खाना है जितना पसंद है तो, लेकिन नुस्खे के लिए सिर्फ आप 20 से 30 ग्राम पकी हुई अच्छी गिरी ले लें। और उसके बाद में आपको ये किसी प्लेट में या कटोरी में डाल लेना है। बहुत ज़्यादा भरकर ना लें, नहीं तो नुस्खा काम नहीं करेगा। नुस्खे के हिसाब से आप 20 से 30 ग्राम ही लें। अब अगली चीज़ जो हमारे पास है ना, वो आपको यहाँ पे लेनी ही लेनी है। आप सोचेंगे कि इसके बदले और कुछ ले ले, तो नहीं ले सकते आप। ये हमारे पास है सौंठ पाउडर, जो ड्राई जिंजर पाउडर होता है ना, वो है दोस्तों। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो गर्म होता है, तो बिल्कुल गर्म होता है ये, लेकिन आप नुस्खे के लिए इसका इस्तेमाल 12 महीने कर सकते हो। डिपेंड करता है नुस्खा किस तरह का है और कब आप बना कर ले रहे हो। सर्दियों में तो इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। और अब इसके अंदर हमें क्या करना, सिर्फ 4 चुटकी ड्राई जिंजर पाउडर डालना है। आप बोलेंगे कि अदरक का रस डाल लें, ये डाल लें, नहीं, यहाँ पे आपको सौंठ पाउडर ही डालना है। ये तासीर में गर्म होता है, तरबूज तासीर में ठंडा होता है। और आपको जो गर्मियों के मौसम में खांसी होती है वो क्यों होती है, सर्द गर्म के कारण। तो इसी तरीके से हमें यहाँ पे नुस्खे जो है बना के लेने हैं। बुजुर्गों के नुस्खे हैं ये, कोई ऐसे ही नहीं है। आप लेकर देखना, आपको कोई नुकसान नहीं होता है इन चीज़ों से, लेकिन फ़ायदे इतने मिलेंगे आपको कि आप जब इसे आजमाएंगे ना तो खांसी आपकी तुरंत ही बंद हो जाएगी दोस्तों। तो इस तरीके से। और ड्राई जिंजर पाउडर का अभी जो है अदरक बहुत सस्ती है, अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मेरे चैनल पे विजिट करें, आपको मिल जाएगी। बिल्कुल सस्ते दाम पे आप बनाकर तैयार कर सकते हो इसे। इसके बाद में एक चीज़ इसमें आप ये ऐड करें, जो शहद होता है ना, आपको लेना है यहाँ पे शहद। शहद ज़रूर लेना है, आप इसको स्किप नहीं कर सकते हो। शहद आपको पता ही है खांसी जुकाम सर्दी के लिए अच्छा होता है। सर्दियों में हम इसका इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, लेकिन आप सर्दियों में इस्तेमाल, अगर आप इसको गर्म चीज़ों में डालकर खाते हैं तो ये आपको गर्माहट देता है, और अगर आप इसे ठंडी चीज़ों में डालकर खाते हैं तो आपके पेट में ये ठंडक देता है दोस्तों। तो इस तरीके से यहाँ पे भी आपको जो है इसका इस्तेमाल करना है। शहद की जो तासीर होती है ना, वो इस तरह की होती है कि गर्म चीज़ में डालकर खाएंगे तो आपको गर्माहट देगा, और ठंडी चीज़ों में डालकर खाएंगे तो आपको ठंडक देगा। तो आप ये समझिए कि शहद की कोई तासीर नहीं होती है। ये ऐसा होता है कि आप जिस चीज़ में इसको खाएंगे तो आपको ये उसी तरह के फ़ायदे देगा। बस ये करना है आपको, यहाँ पे 1 चम्मच भरकर शहद मिक्स कर लेना है। अब ये नुस्खा बनकर तैयार है, ये आपको खाना है दोस्तों। जिनको भी गर्मियों की खांसी है ना, तो ज़रूर आजमा कर देखिए, इससे कोई नुकसान नहीं होने वाला है आपको फ़ायदे ही फ़ायदे मिलेंगे। जिसको खांसी हो रही है आप एक बार लेना इसे, अगर आपको फ़र्क लगता है ना तो 2-3 दिन आप इसको एक बार ले सकते हो। एक बार से ही आपको इसके फ़ायदे नज़र आ जाएंगे। ये आज का जो हमारा खांसी का नुस्खा है ये गर्मियों के लिए, जिनको पहले से ही कफ जमा हुआ है या बहुत लंबे समय से खांसी आ रही है सर्दियों के टाइम की, तो वो डॉक्टर को दिखाएं। इसके बाद में आपको तरबूज के साथ ही एक नुस्खा और बता देती हूँ दोस्तों। जिनको मूत्र रोग होते हैं ना, जैसे किसी को पेशाब में जलन है, पेशाब सही से नहीं आता है, रुक रुक के आता है, ये पेट में गर्मी बढ़ने के कारण हो जाता है ऐसा,
तो आपको मैं इस तरह का नुस्खा बता रही हूँ कि आप तरबूज तो गर्मियों में सभी खाते हैं, थोड़ा सा इसको इस तरीके से खाएंगे तो आप इस समस्या से भी छुटकारा पा लेंगे। आपको क्या करना है, यहाँ पे एक प्लेट भरकर कम से कम 200 ग्राम के आसपास तरबूज की गिरी ले लेनी है। गिरी को आप छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लें और उसके बाद में जो मिश्री होती है ना, यहाँ पे आपके पास 2 ऑप्शन है। एक तो आप मिश्री ले सकते हो, इसका पाउडर बना के इसमें इस्तेमाल कर सकते हो, और दूसरा आप इसकी जगह पे शहद ले सकते हो, जो हनी होता है ना वो ले सकते हो। या तो 1 चम्मच इसमें डाल लें आप मिश्री का पाउडर, या फिर 1 चम्मच इसमें आप शहद डाल लें, तो आपको दोनों के फायदे एक जैसे ही मिलेंगे दोस्तों। और इसको डालने के बाद में आप इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लें। ये जितना तरबूज आपने लिया है ना, इतना तरबूज ले लें कि आप एक बार थोड़ा सा अच्छे से खा पाएं। बस इसको डालने के बाद में इस तरीके से आप अच्छे से मिक्स कर लें और उसके बाद में आप इसे चम्मच भर भर के खा लें। इसको आप कभी भी खा सकते हो, सुबह खा सकते हो, दिन में खा सकते हो, शाम को खा सकते हो, जिनको ये समस्या है तो कभी भी खा सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास सुबह में टाइम है, आप चाय वगैरह नहीं पीते हैं, तो आप इसे सुबह सुबह खाना, जिससे आपको इसके और ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। जिनको ये समस्या है ना, अभी गर्मियों का मौसम है, तरबूज भी आपको सही रेट पे मिल रहे हैं, तो आप इसको आजमा कर देखना। साथ के साथ आप सुबह सुबह जो तरबूज सुबह नहीं खा पाते हैं, वो क्या करेंगे, सुबह 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद डालकर पी सकते हैं। तरबूज का मौसम है, ये है तो आप ये खा लें, नहीं तो हल्के गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद डालकर पीने से भी आपकी ये समस्या जो है, इससे आप छुटकारा पाएंगे। इसके साथ साथ दिन भर में पानी खूब अच्छे से पिए आप। पानी पीने से भी आपके शरीर की जो है पूरी गर्मी निकल जाती है। साथ में आप छाछ पिए, जितना हो सके आप दिन में 1 गिलास 2 गिलास, इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, काला नमक और साथ में पुदीना पाउडर या पुदीना की पत्ती आप डालकर पिए, तो पेट को इससे अच्छे से ठंडक मिलेगी। तो ये था हमारा आज का दोस्तों खांसी के लिए और मूत्र रोगों के लिए बेहद ही कारगर सा नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक कर देना, कमेंट करके बताना नुस्खा आपको कैसा लगा, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।